वर्क में आपका स्वागत है। ये गाड़ी 2012 मॉडल की i20 है। अभी यह गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी इसमें हम कैसे 1 बाय 1 प्रोसेस करेंगे, एक इसको कैसे टेस्ट करेंगे, कैसे करेंगे, इसको हर चीज़ में फुल डिटेल्स बताऊंगा। अभी देखो, ये गाड़ी हाथ अंगड़ो। अभी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। कैमरा ऑन किया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। इग्निशन ऑफ किया, ऑन किया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी हम इसको कैसे टेस्ट करते हैं वो दिखाऊंगा। सबसे पहली बात, साहिल बुक दिया वो, साहिल बुक दिया वो, बुक बुक बुक। सबसे पहले हम इसको स्कैनर को करेंगे। थिंगडेक का स्कैनर है मेरे पास। थिंगडेक का स्कैनर है। अभी मैं इसको हुकअप करके हूँ। अभी इग्निशन ऑन किया। अभी स्कैन करेंगे इसमें क्या फॉल्ट है बोल के मालूम होता है, देखेंगे। डाइक्सोन, मैं इसको पहले भी एक बार मैं स्कैन करके था, मैं इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। होंडई रिस्ट, टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। इसको विन नंबर, चैसी नंबर सब मार के टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। अभी गाड़ी का स्कैनर कनेक्ट हो गया है। हेल्थ रिपोर्ट स्कैन हो रहा है गाड़ी। ये बिना स्किप करें पूरा वीडियो देखें। मैं इसमें ऐसी इन्फॉर्मेशन दूंगा, आपके पास स्कैनर हो या ना हो, आप ऐसे ही आप गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। ये मैं चैलेंज से बोलता हूँ। ECM में 2 फॉल्ट कोड है मगर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ये तो AC का दिखा रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और दूसरा आपका इंजन स्पीड सेंसर, रियर राइट, इससे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाना चाहिए। अभी क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा है वो चेक करेंगे। सबसे पहले आप एक बुक में लिख लीजिए। अब इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ, इसका मतलब नहीं है। मैनुअल चेक करेंगे। अभी हम मैनुअल करेंगे। सबसे पहले एक लहजा, मेरा पेन गिर गया है, उठा लेता हूँ। सबसे पहले या i20 हो या कोई भी गाड़ी हो, सबसे पहले टेस्ट करने का प्रोसेस आपको मैं दिखाता हूँ कैसे करते हैं। एक बुक में लिख लीजिए। सबसे पहले i20, अभी ये गाड़ी i20 है 2012 मॉडल का। कार स्टार्ट नहीं हो रही है। सबसे पहले हम टेस्ट करेंगे क्लस्टर मीटर, ऑल सिंबल्स ओके, पूरा सिंबल आ रहा है क्या चेक करेंगे। अभी मैं चाबी हाथ किया, चाबी ऑन किया, माल फंक्शन, इसका बैटरी का लाइट भी आ रहा है, एयर बैग का लाइट आ रहा है, सीट बेल्ट का आ रहा है, स्टीयरिंग का लाइट आ रहा है और फ्यूल का लाइट भी आ रहा है और ऑयल का लाइट भी आ रहा है और आपका माल फंक्शन लाइट भी आ रहा है और आपका चाबी का लाइट भी आ रहा है। इट्स मीन पूरा ओके है। अभी मेरे पास स्कैनर है, मैं कुछ ना कुछ जुगाड़ करके 5 लहजे में गाड़ी स्टार्ट कर दूंगा। मैं दिखा रहा हूँ मैं आपको। अभी इसमें पूरा ओके है। इट्स मीन्स पूरा ओके इस मतलब अभी इसमें मैं चेक करके हूँ। अभी क्लस्टर मीटर ऑल सिंबल ओके। अभी हम इसको मार देंगे। ठीक है, ये चेक हो गया। अब नेक्स्ट जो है फ्यूल मोटर एंड फ्यूल पंप ओके का चेक करना। अभी इस गाड़ी में फ्यूल पंप मोटर नहीं है, इसमें डायरेक्ट किकर है। अभी कुछ गाड़ियों में इग्निशन ऑन करके हाफ करके ऑन करेंगे तो गुर्र बोल के बैक साइड में साउंड आएगा, डिक्की में इसमें साउंड आएगा। फ्यूल पंप मोटर होती है ना टैंक में, उधर साउंड आएगा। इट्स मीन इसमें फ्यूल पंप मोटर नहीं है, फ्यूल पंप है। फ्यूल मोटर नहीं है, इसमें फ्यूल पंप है। इसको मार देंगे। इसमें फ्यूल पंप है। फ्यूल पंप में से डीजल आपको बाहर आ रहा है क्या टेस्ट करेंगे। अभी मैं जा रहा हूँ गाड़ी के पास। ये बिना स्किप करें पूरा वीडियो देखें। ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो है, इसमें ऐसा इन्फॉर्मेशन है, आप कभी भी आराम से काम कर सकते हैं भाई। सॉरी, अभी चाबी ऑन है। अभी मैं क्या टेस्ट करूँगा, फ्यूल आ रहा है क्या बोल के। अभी वो भी मैं टेस्ट कर लिया। इधर से तो अच्छा बढ़िया डीजल आ रहा है। अभी आप एक बार इधर से भी चेक कर लें।
देखो किक्कर मारने से भी डीजल आ रहा है, डीजल आ रहा है। इट्स मीन्स डीजल टैंक से यहाँ तक बढ़िया आ रहा है। और मैं हाई प्रेशर पंप पे भी चेक कर लिया, उधर तक भी अच्छा आ रहा है। ये भी ओके है, ये भी ओके है। आप टेस्ट करेंगे फ्यूल इंजेक्टर पर पल्स आ रहा है या नहीं आ रहा है बोल के। वो कैसे टेस्ट करते हैं वो चेक करेंगे। साहिल, साहिल भैया, अभी ये 4 इंजेक्टर हैं। मल्टीमीटर डाल लिया, मल्टीमीटर। एक लाजा पास करता हूँ, एक बल्ब लेके आता हूँ छोटा वाला। अभी इसमें फ्यूल इंजेक्टर पे पल्स आ रहा है क्या वो चेक करेंगे। थोड़ा ज़रा ऐसा से। अभी देखो मैं इसमें लगा क्या हूँ, सेल्फ मारो, क्रैंक मारो। इसमें पावर आ रहा है तो ग्लो करेगा, मारो। करंट नहीं आ रहा है, छोड़ो बस। अभी इसमें करंट नहीं आ रहा है। अभी इसमें करंट क्यों नहीं आ रहा वो टेस्ट करेंगे। अभी इसमें करंट नहीं आ रहा है, इसमें करंट नहीं आ रहा। अभी हम टेस्ट करेंगे क्रैंक सेंसर पे। अभी इसको हम बिठा देंगे, क्रैंक सेंसर पे जाएंगे। आया, अभी हम इसको मार्क कर लेंगे। ये फ्यूल इंजेक्टर 4 इंजेक्टर आए हैं। अभी इसमें नॉट पावर, हमारा मेन पॉइंट ये है, इसमें करंट नहीं आ रहा है। अब हम क्या चेक करेंगे, क्रैंक सेंसर, क्रैंक सेंसर। अभी हम इसमें क्रैंक सेंसर, 3 पिन का क्रैंक सेंसर होता है। एक में 5 वोल्ट आना चाहिए और तीसरे में ग्राउंड और बीच वाले तार में सिग्नल वाला तार। इधर से ये पूरा ECM से आता है। अब ये टेस्ट करेंगे क्रैंक सेंसर पे। थोड़ा यहाँ देखो, मल्टीमीटर ऑन कर लिया। अभी हम इसमें टेस्ट करेंगे 5 वोल्ट आ रहा है क्या। क्लियर है, अभी इसमें करंट नहीं आ रहा है। इसमें करंट नहीं आ रहा। और एक सेंसर है इधर, वो टेस्ट करेंगे। ये जो लास्ट वाला है ग्राउंडिंग वाला होगा, ये ग्राउंडिंग वाला होगा। अभी इसमें करंट आ रहा है क्या वो टेस्ट करेंगे। सबसे पहली बार में 5 वोल्ट के अंदर भी आएगा। 5 वोल्ट रेफरेंस वोल्टेज है, 5 वोल्ट के अंदर आना चाहिए। हाँ ओके। और इसमें सिग्नल वाला है, ये भी ओके। इसमें परफेक्ट है। अभी इसको क्रैंक सेंसर खोल के साफ़ करके चेक करेंगे। और आपका और एक चीज़ हो गया, इधर देखो, हाँ ये भी ओके है। इसमें सिग्नल आ रहा है, सिग्नल आ रहा है, ओके। अभी इसको हम टेस्ट करेंगे सेंसर अच्छा है या जाके है बोल के। अभी उसको दूसरा डाल के चेक करेंगे। ओके, ये भी समझ लो, ओके। अभी हम टेस्ट करेंगे कैम सेंसर। कैम सेंसर में 3 तार होते हैं। ये कैम सेंसर आपकी सॉकेट निकल के है तो भी गाड़ी स्टार्ट होगी। गाड़ी स्टार्ट होने के लिए दिक्कत नहीं है। अभी हम इसमें कैम सेंसर में कितना वोल्ट आ रहा है वो भी टेस्ट करेंगे। आपको मैं पूरा फुल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। एक में 12 वोल्ट आ रहा है और एक में ग्राउंड। कुछ गाड़ियों में 12 वोल्ट आता है, कुछ गाड़ियों में 5 वोल्ट आता है। इसमें 12 वोल्ट आ रहा है, मीन ओके। सिग्नल ग्राउंड भी ओके। अभी सिग्नल
सिग्नल 5 वोल्ट, वो भी ओके। देखो यहाँ सिग्नल 5 वोल्ट, ये भी ओके। इसका मतलब ये भी टेस्टेड ओके हो गया है। अभी हम टेस्ट करेंगे ये सेंसर की आपकी सॉकेट निकल के भी है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, आराम से स्टार्ट हो जाएगी। अभी मैं समझा रहा हूँ इसमें कितना वोल्टेज आना चाहिए और समझा रहा हूँ आपको। ये भी ओके है। कैम सेंसर में एक में आपका 12 वोल्ट और एक में आपका अर्थिंग और एक में आपका सिग्नल वाला है, एक में आपका सिग्नल वाला है। ये गाड़ी का सॉकेट निकल के भी है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। स्टार्ट होने के लिए कुछ भी नहीं है। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या इसमें हर गाड़ी में कैसा सेंसर, एयर मास सेंसर को कैसे टेस्ट करते हैं, कितना वोल्टेज आना चाहिए। इसमें 5 तार होते हैं। वहाँ की करेंगे छोड़ा छोड़ा। अभी हम इसमें एयर मास सेंसर चेक करेंगे। एयर मास सेंसर में कितना करंट आना चाहिए, एक्चुअली कितना आना चाहिए वो देख करेंगे। एयर मास सेंसर में 5 तार हैं। इसमें कितना कितना पावर आ रहा है वो टेस्ट करेंगे। ये पहली तार में पहली तार में 12 वोल्ट ग्राउंड, पहली तार में 12 वोल्ट ग्राउंड। पहली तार में 12 वोल्ट ग्राउंड। अभी एयर मास सेंसर में पहला वाला तार ग्राउंड नहीं, सॉरी 12 वोल्ट प्लस आ रहा है और दूसरी वायर में 12 वोल्ट ग्राउंड आ रहा है, 12 वोल्ट ग्राउंड। और तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार कौन सा है वो टेस्ट करेंगे। इसमें 5 वोल्ट आ रहा है। तीसरी वायर में 5 वोल्ट सिग्नल वाला है, सिग्नल वाला। और चौथी में भी सिग्नल वाला ऐप सेंसर, जो इसमें 2 सेंसर होते हैं, एयर मास सेंसर 1, एयर मास सेंसर 2, एक ही सेंसर में होते हैं। ये भी 5 वोल्ट सिग्नल और तीसरे वाला भी 5 वोल्ट सिग्नल, 5 वोल्ट सिग्नल। इसका मतलब इसमें 5 वायर होते हैं एयर मास सेंसर में 5 वोल्ट। एक में 12 वोल्ट मेन, 12 वोल्ट ग्राउंड, 3 रेफरेंस वोल्टेज 5 वोल्ट। अभी हम टेस्ट करेंगे इसमें, इस गाड़ी में ग्लो प्लग को कितना करंट आना चाहिए। देखो यहाँ ग्लो प्लग में कितना करंट आना चाहिए। ये 4 ग्लो प्लग हैं, चारों ग्लो प्लग कॉमन है, एक ही वायर से कनेक्टेड है। इसमें 12 वोल्ट करंट आना चाहिए। चाबी ऑन करने पर कभी 10 सेकंड भी चलेगा, 20 सेकंड भी चलेगा, 30 सेकंड भी चलेगा। ये गाड़ी डिपेंड करेगी कितनी गाड़ी हीट है, कितनी गाड़ी कोल्ड है, डिपेंड करेगी। इसका मतलब ये भी ओके हो गया। इसमें 12 वोल्ट इधर आता है। ये ग्लो प्लग की मेन कपलर है, इधर 12 वोल्ट आपको चाबी ऑन करने पर मिलेगा। और आपका FRP यानी राइज प्रेशर सेंसर, इसमें 3 तार होते हैं, 3 तार होते हैं इसमें। FRP यानी राइज प्रेशर सेंसर। अभी इसमें एक में 5 वोल्ट और एक में 5 वोल्ट रेफरेंस वोल्टेज, पहले में 5 वोल्ट रेफरेंस वोल्टेज और दूसरे में आपका सिग्नल वाला तार और तीसरे में ग्राउंड। अभी इसका मेन मकसद क्या है बोले तो गाड़ी थोड़ा लॉन्ग लेगी। यहाँ देखो ये जो है FRP है, FRP इसका डैमेज हो गया तो आपकी गाड़ी लॉन्ग लेगी और गाड़ी तो स्टार्ट होगी। ये भी काट के आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, आराम से गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ये भी ना हो तो गाड़ी में गाड़ी स्टार्ट होएगी और कैम सेंसर भी आपकी गाड़ी में ना हो तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। बाई चांस कहीं से वायर कट हो गया तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अभी 3 सेंसर हैं, इसमें 3 तार हैं, FRP में 3 तार हैं। 3 तारों में कैसे टेस्ट करते हैं वो टेस्ट करेंगे। एक में आपका अर्थिंग और दूसरे में आपका 5 वोल्ट रेफरेंस और तीसरे में आपका
ग्राउंड, ये भी 3 है, ओके है। कौन सा FRP का है, ये भी ओके। अभी इसका भी टेस्ट हो गया, इसको कैसे टेस्ट करते हैं। और आपका स्पीडोमीटर सेंसर, स्पीडोमीटर सेंसर में 3 तार होते हैं। एक आपका 12 वोल्ट इग्निशन मेन और सिग्नल वाला वायर इधर से इसी को जाके आपका मीटर को जाएगा। इधर से अर्थिंग करेंगे तो आपका मीटर काम करेगा, शो करेगा, ये भी ओके है। और ग्राउंड ये भी ओके है। अभी आप और एक चीज़, इसमें और एक सेंसर है, AC हाई प्रेशर सेंसर। इसमें 3 तार होते हैं, एक में आपका 5 वोल्ट, एक में आपका 5 वोल्ट रेफरेंस वोल्टेज, एक में आपका 5 वोल्ट रेफरेंस वोल्टेज और आउटपुट इधर का ECM को AC ऑन करने के लिए 5 वोल्ट और एक सिग्नल वाला है। ये पूरा कंप्लीट हो गया। अभी इसको कैसे बाईपास करते हैं, जो AC का हाई प्रेशर सेंसर है, इसको कैसे बाईपास करते हैं, मैं इसको अलग से वीडियो बना के दिखाऊँगा। इसको कैसे बाईपास करते हैं। ये ख़राब हो गया तो आपको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। अभी हम इंजन रिलेटेड का फॉल्ट बताया कि आप नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा। AC का पूरा कंप्लीट डिटेल्स दूंगा। अभी इसको रखते हैं बात। अभी गाड़ी में हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं। अभी इसमें मेन काम क्या था बोले तो इसका क्रैंक सेंसर जा गया था। अभी हम इसके क्रैंक सेंसर बदली करके नहीं, साफ करके लगा के हैं। अभी पूरा हो गया, गाड़ी स्टार्ट करो। FRP भी ना हो तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। और आपका क्रैंक सेंसर भी, कैम सेंसर भी आपका प्रॉब्लम है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। स्टार्ट करो हो चल। गाड़ी स्टार्ट हो गई। अभी दिखा रहा हूँ मैं, मिसाल के तौर पर आपको मैं दिखा रहा हूँ गाड़ी में। अभी ये कैम सेंसर है, अभी गाड़ी रनिंग कंडीशन पे है। अभी ये गाड़ी का कैम सेंसर है, तो गाड़ी स्टार्ट कंडीशन पे है, और आपका FRP, ये गाड़ी निकालेंगे तो आपकी गाड़ी में साउंड अलग से हो जाएगा। अभी दिखाने के लिए मैं आपको बना रहा हूँ। देखो साउंड ऐसा प्रॉब्लम है, मगर गाड़ी तो स्टार्ट होएगी, प्रॉब्लम क्या भी नहीं है। अभी मैं ये भी बिठा देता हूँ। मेन इस वीडियो बनाने का मकसद क्या है, तो जो भी इंफॉर्मेशन है पूरा देने के लिए। अभी एयर मास सेंसर की सर्किट भी आप निकाल देंगे तो गाड़ी स्टार्ट होएगी। कई बंदे बोलते हैं भाई मेरा FRP काम नहीं कर रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। थोड़ा लॉन्ग सेल्फ मारेंगे तो गाड़ी स्टार्ट होएगी। और कैम सेंसर ख़राब हो गया, मेरी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, ये भी डाउट क्लियर कर दें। और मेरा एयर मास सेंसर ख़राब हो गया, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। ख़राब इंटरनली डैमेज होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होएगी। मिसाल के तौर पर ये सेंसर है, इंटरनली डैमेज है, इंटरनली डैमेज बोलो तो शॉर्ट हो रहा है तो उस टाइम पे गाड़ी स्टार्ट नहीं होएगी। इसको काट के स्टार्ट करना पड़ता। और ऐसा एयर मास सेंसर भी इंटरनली शॉर्ट है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होएगी। एयर मास सेंसर इंटरनली शॉर्ट है या तो उसके अंदर से इंटरनली शॉर्ट है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होएगी। अभी स्कैनर में इंटरनली शॉर्ट सर्किट बोल के आता है, उस टाइम पे क्या करना है बोले तो, अभी गाड़ी में स्कैनर डाले इंटरनली शॉर्ट बोल के आता है, उस टाइम पे एक कपलर निकाले स्टार्ट करे, क्रैंक मारे, और जो इंजेक्टर का एक इंजेक्टर निकाले, गाड़ी सेल्फ करे, और दूसरा इंजेक्टर बढ़ा दे, गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। ऐसा तीसरा इंजेक्टर की सॉकेट निकाले, गाड़ी स्टार्ट करे। ऐसा एक से एक, और लास्ट में कैम सेंसर, ये एयर मास सेंसर की सॉकेट निकाल के गाड़ी सेल्फ मार के चेक करने का। और ऐसा ही स्पीड सेंसर भी काट के सेल्फ मार के टेस्ट करना। सिंपल है। कुछ इंटरनली शॉर्ट है तो गाड़ी में सेंसर शॉर्ट हो गया तो ऐसा एक सेंसर काट के गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा। अभी गाड़ी स्टार्ट होने के लिए पूरा कंप्लीट मैं बोल दिया हूँ। थोड़ा भी मेरा वीडियो आपको अच्छा दिखे तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें, अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा थोड़ा लैंग्वेज का प्रॉब्लम है, धीरे धीरे सीख जाएंगे। लाइक करें भाई, इतना ही मैं बोल के इस वीडियो को एंड करूँगा। मेरे छोटे भाई का वीडियो बोल के थोड़ा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं अभी इसके बाद से अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करूँगा।
धन्यवाद सर। ऐप सेंसर में 6 तार होते हैं। एक्सीलेटर पेडल सेंसर 6 तार होते हैं। एक में 5 वोल्ट, 2 में सिग्नल, 3 में ग्राउंड, 4 में 5 वोल्ट और 5 में सिग्नल और 6 में ग्राउंड। ऐप सेंसर 1, ऐप सेंसर 2 कहते हैं इसे।